फ्री साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोड करें। तो चलिए इस वीडियो में बताते हैं आपको फ्री साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोड करें। हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल राजू आरकेबी। अगर आप फ्री में साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना चाहते हैं, नॉन कॉपीराइट साउंड इफेक्ट, तो हमारे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको फ्री साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। जितना चाहे आप उतना डाउनलोड कीजिए, कॉपीराइट नहीं आएगा और आपका चैनल मोनेटाइज भी हो जाएगा। आप चाहें तो इस साउंड इफेक्ट को अपने चैनल पे अपलोड करके रुपया भी कमा सकते हैं और जितना चाहे उतना यूज कर सकते हैं। अपने कॉमेडी वीडियो में चाहे कोई भी वीडियो में यूज कीजिए, आपको कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा।